तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग्स। तो गाइस अभी दिन के 8 बज चुके हैं और देखो बाहर का मौसम एकदम धूप निकला हुआ है और मुझे जाना है नहाने के लिए। तो मैं जाता हूँ नीचे, उससे पहले तौलिया ले लेता हूँ, यहाँ चौकी पे रखा हुआ था तो मैं जाके तौलिया ले लेता हूँ और सीधे चलते हैं नहाने के लिए। बाय बाय। और वैसे नहाने के बाद मैं पैसा ले लिया हूँ क्योंकि मुझे जाना है मोतीचूर के लड्डू लेने के लिए और मैं तैयार हो चुका हूँ। और जैसे बाल कंघी करने गया तो देखो बाल ही नहीं है, तो फिर कंघी रख दिए। और फिर गाइस उसके बाद जैसे मैं नीचे जाने लगा तो फिर चाबी नहीं लिए थे तो चाबी ले लिए और चलते हैं हम नीचे। नीचे जाने के बाद केला पत्ता काट लिया था और आज है नवरात्रि का 7वां दिन, तो आज मम्मी का व्रत था और कन्याओं को भोजन करवाना था। छोटे जैसे बालिका होती हैं, नंगटा कुमारी, कुमार बट्टुक बोलते हैं यहाँ पे हमारे यहाँ। तो फिर यहाँ से बाइक लिए और चलने लगे हम लड्डू लाने के लिए। तो मिल गया मुझे संजीव, तो उसको ले लिए, बाइक पे बिठा लिए और फिर यहाँ से निकल दिए थे लड्डू लाने के लिए। फिर यहाँ पे मुझे मिल गया सुमित, इसको बोल रहा था कि तुम भी आ जाना कुमार नंगटा में। तो ये थोड़ा डर रहा था क्योंकि इसकी मम्मी पापा नहीं आने देते हैं मेरे यहाँ पे, तो ये नहीं आया। फिर मैं यहाँ से निकल गया लड्डू लाने के लिए चौक पे। इसके बाद मैं पहुंचा दुकान पे, ये दुकान पे आने ही वाले हैं। दुकान पे आ गए, फिर यहाँ पे लड्डू दे रही थी चाची। लड्डू थोड़ा ताज़ा नहीं था। और गाइस यहाँ से लड्डू लेने में थोड़ा लेट लग रहा था, फिर लड्डू लिए और संजीव को दे दिए और यहाँ से निकलते हैं सीधे घर पे। ये देखो गाइस महल। फिर यहाँ पे फिर यहाँ पे मम्मी पूजा की तैयारी कर रहे थे और प्रसाद भी उन लोगों के लिए तैयार कर रहे थे। परोस दिए थी मम्मी ने और यहाँ पे फिर इन लोगों ने प्रसाद ग्रहण करना स्टार्ट कर चुके थे। फिर हमने भी खाया प्रसाद और इसके बाद दोपहर के 2 बज चुके थे और मम्मी लोग को जाना था दुर्गा स्थान मंदिर पे पूजा करने के लिए। तो मम्मी लोग मुझे बोल रहा था कि तुमको ही दुकान चलाना है, स्टार्ट कर देता हूँ और उसके बाद तुमको ही चलाना है। 9 hours later. तो उस समय मैं ब्लॉग नहीं बना पाया और उसके बाद रात में आ गया था एक पार्सल वाला, जो कि एक चाचा है मेरे, उसके लिए मैंने फ़ोन ऑर्डर किया था। तो ये फ़ोन आ गया, रात को आया था 7, 7:30 बजे तक। तो फिर मैं वो फ़ोन अनबॉक्स कर लिया। मेरे फ़ोन से ऑर्डर हुआ था तो OTP वगैरह दे करके अपना पे आउट कर करके ले लिए, थोड़ा चेक कर लिए। वो उन्होंने ओपन किया। तो इस फ़ोन का नाम है पोको M7 5G। तो आप भी लेना चाहते हो तो ले सकते हो, यह भी बिग बिलियन डेज में सस्ता चल रहा है बहुत से। 6128 है, स्नैपड्रैगन प्रोसेसर है, 5000 बैटरी है, तो अभी सस्ता है, आप ले सकते हो। और फिर मैंने खाना खाया रात के, और इसके बाद गाइस मैं विकास और चंदन जी है मेरे साथ वाले, वो गए थे सिसौना दुर्गा पूजा देखने के लिए और यहाँ पे मंदिर में भगवान को ढक दिया गया था। और इसके बाद हम लोग थोड़ी देर प्रोग्राम देखने के बाद हम लोग आगे घर पे। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं गाइस अगले ब्लॉग में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।